वेलकम बैक टू आईटी ज्ञान इंदौर। आज अपने पास है रेडमी 6 जिसमें प्रॉब्लम है नो चार्जिंग की। तो यहाँ पर अब देखिए कि किसी भी प्रकार का कोई चार्जिंग ये नहीं ले रहा है। ठीक है, तो वहाँ पर आप एम्पियर में भी देख सकते हैं कि ना एम्पियर वहाँ पर शो कर रहा है वो, और ना यहाँ पर चार्जिंग का लोगो आ रहा है। तो इसको फ़ोन को खोलते हैं अपन और देखते हैं कि कहाँ से प्रॉब्लम आ रही है। मैंने ये सब बोर्ड का पत्ता बाहर निकाल लिया है। सबसे पहले अपन सब बोर्ड के पत्ते पर वोल्टेज चेक कर लेते हैं कि हो सकता है इसी पे वोल्टेज नहीं बन रहा हो। तो उसके लिए इसको रखेंगे ग्राउंड पर और मीटर हमारा रहेगा डीसी रेंज पर। ये देखिए 5.3 वोल्टेज बता रहा है, ये मतलब चार्जिंग कनेक्टर तो सही है इसका। अब देखिए यहाँ पर जो बीच में जो कंपोनेंट ये लगे हुए हैं, हो सकता है इनमें से कोई कंपोनेंट ओपन हो गया हो या ख़राब हो गया हो। तो अपन क्या करेंगे, इसके डायरेक्ट ये जो कनेक्टर है जो मेन बोर्ड की तरफ जाता है, इस पर अपन वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो अगर इस पर वोल्टेज आ गए तो बीच की जो लाइन है वो ऑटोमेटिक अपनी चेक हो जाएगी। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर आ रहा है वोल्टेज, मतलब ये सब बोर्ड तो ठीक है इसका। अब अपन चलते हैं मेन बोर्ड पे। ठीक है, तो ये बोर्ड हमने बाहर निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कि बोर्ड काफ़ी फ्रेश है, क्योंकि ये देखिए शील्ड वगैरह इसकी कुछ भी ओपन नहीं हुई है। तो ये इसका B2B केबल है, मतलब मेन बोर्ड से सब बोर्ड में ये केबल जाती है। तो इसको मैं निकाल लेता हूँ, फिर वापस लगा देंगे अपन बाद में इसको। इसको हम इधर लगाएंगे एक साइड फ़ोन के सब बोर्ड में, और एक साइड हम लगाएंगे मेन बोर्ड में। ठीक है, तो ये अभी कनेक्ट हो गया है। यहाँ तक तो वोल्टेज अपन ने इसका देख लिया है। अब अगर इसके मेन बोर्ड पे यहाँ पर अगर वोल्टेज आ गया तो इसकी केबल भी ऑटोमेटिक चेक हो जाएगी। तो अब हमने इसका रेडमी 6 का डायग्राम खोल लिया है, और इसकी जो वी बस की लाइन है, मतलब जो चार्जिंग की लाइन है, उसका ये यहाँ पर ये टीपी पॉइंट है। ठीक है, इस टीपी पॉइंट पर अपन वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो इधर से दूसरे नंबर का है जहाँ पर ये एरो मैंने शो किया हुआ है, इस पर एक बार वोल्टेज देख लेते हैं। ये देखो वोल्टेज बराबर आ रहा है यहाँ पर भी, मतलब यहाँ तक की सप्लाई अपन ने चेक कर ली। अब अपने को आगे बढ़ना पड़ेगा। तो देखो ये यहाँ पर अभी अपन ने देखा टीपी पॉइंट पे वी बस की जो सप्लाई है वो बोर्ड के बैक साइड में इस कंपोनेंट पर जा रही है। अभी अपने को इस शील्ड को खोलना पड़ेगा, क्योंकि इसके अंदर है वो कंपोनेंट यहाँ पर। तो इस शील्ड को अपन बाहर निकाल लेते हैं अभी। ओके, अब हमने थोड़ी सी इसकी शील्ड यहाँ से निकाल दी है, मतलब पूरी मैंने शील्ड नहीं निकाली है, जितना अपने को काम था उतनी फिलहाल अभी अपन ने निकाल ली है। ये इसको हम बोलते हैं OVPIC। इसका मतलब होता है ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन। इसमें वी बस की लाइन एंटर हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पर इन कंपोनेंट्स पर अपन वोल्टेज एक बार फिर से देख लेते हैं। ये देखो यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है,
यहाँ पर भी आ रहा है, और यहाँ पर ये ग्राउंड होगा इसका, तो ये यहाँ पर ही आ रहा है। ठीक है, 5.2 यहाँ तक आ रहा है। उसके बाद सप्लाई जो है वो आईसी के अंदर होते हुए एक बार डायग्राम में देखते हैं अपन कहाँ जा रही है। तो जस्ट नीचे ये एक कंपोनेंट लगा हुआ है, इसके ऊपर जा रही है। तो यहाँ पर अभी अपन वोल्टेज एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये वाला कंपोनेंट है वो, देखो यहाँ पर नहीं आ रहा वोल्टेज, यहाँ नहीं आ रहा वोल्टेज। मतलब आईसी जो है ये ओवीपी आईसी ये वोल्टेज आउट नहीं कर पा रही है। ये आईसी होती है ओवर वोल्टेज से प्रोटेक्शन के लिए। तो मेरे पास फिलहाल ये ओवीपी आईसी है नहीं इसकी, तो मैं इसको जंपर करके देखता हूँ। ठीक है, तो अभी अपन ने क्या किया है कि ये ओवीपी आईसी की जो बॉल थी इनपुट आउटपुट की, वो अपन ने उनको मिला दिया है। मतलब मैंने यहाँ पे जंपर नहीं लगाया, मैंने रांगा से उसको शॉर्ट कर दिया है। अब एक बार मैं डायग्राम की तरफ आपको लेके जाऊंगा कि यहाँ पर आप देखिए कि ये जो रजिस्टर है, ये रजिस्टर अगर इस वाले कैपेसिटर से बीप दे देगा तो अपन समझेंगे कि ये कनेक्ट हो चुकी है। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं। मीटर को अपन रखते हैं बजर रेंज पर, और ये रजिस्टर इस कैपेसिटर से बीप देगा। तो ये देखिए बीप दे रहा है। अब अपन एक बार इस पे वोल्टेज चेक कर लेते हैं। ये है वो कैपेसिटर, और ये देखो 5.2 वोल्टेज आने लग गया है। ठीक है, तो अभी अपन फ़ोन को पैक कर लेते हैं, और फिर देखते हैं इसके डिस्प्ले पे चार्जिंग का लोगो। तो ये शील्ड जो हमने निकाली थी इसको फिर से लगा लेते हैं। ओके, अब अपन इसको एक बार सबसे पहले मैं चार्जिंग लगा के देख लेता हूँ कि ये चार्ज नहीं हो रहा था तो हो रहा है कि नहीं हो रहा है अब। तो ये चार्जर अपन ने इसमें लगाया है, और ये देखिए होने लग गया है चार्ज। एक बार ऑन फ़ोन में भी देख लेते हैं फ़ोन चार्ज हो रहा है या नहीं हो रहा है, या कुछ प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। तो ये देखो बढ़िया चार्ज हो रहा है।